है ओ बेबे मुझे महफिलों का शौक है, शौक शौक के चक्कर में ही घर पे इतना स्टॉक है। हाँ सच है ओ बेबे मुझे महफिलों का शौक है, शौक शौक के चक्कर में ही घर पे इतना स्टॉक है। पैग बनाऊं कभी नाप के नहीं, अपनी पीऊं किसी के बाप की नहीं, गो बॉलीवुड